तो ऑलराइट गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई ब्रांड एपिसोड में। और यहाँ खड़ी है भाई अपनी जीटी। जल्दी से इसको बाहर निकालते हैं और आज इसको हम रॉयल एनफील्ड के शोरूम लेके चल रहे हैं। क्यों लेके चल रहे हैं, क्या कराने वाले हैं इस पर, तो सारी चीज़ें अभी आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ। तो पहले फटाफट से ज़रा बाइक को बाहर निकालते हैं और वार्म अप करते हैं। काफ़ी टाइम से यार अभी हमने इसको चलाया नहीं, क्योंकि मेरी तबीयत जो है ना काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही थी, फीवर हो रहा था। तो फिलहाल आज वो दिन आ गया है कि हम इसको ज़रा वार्म अप करने वाले हैं और चलाने वाले हैं। सुन रहे हो रेड रूस्टर का साउंड? तो इसको ज़रा गर्म करते हैं और फटाफट से आपको आगे मिलते हैं। सो गाइस, अभी हम पहुंच चुके हैं रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर पे। और यहाँ के रोड के हालात तो भाई जैसे आज से 1 साल पहले थे वैसे ही हैं। तो फिलहाल अभी हमें अंदर जाना है और छोटा सा काम करा के आना है। सर्विस सेंटर खुला है नहीं खुला है भाई, अभी तो ये भी नहीं पता। आई होप खुला होना चाहिए। सो गाइस, अभी आपको दिखा देता हूँ। इसकी चेन देख रहे हो, ये देखो चैन इसकी बहुत ज़्यादा लूज़ हो गई है, तो इसी को ज़रा टाइट कराने आए हैं। तो इसको फिक्स कराते हैं, फिर यहाँ से निकलते हैं। सो गाइस, काम अपना हो चुका है। छोटा सा काम था चेन टाइट कराने का, और चेन लूप हम अपने घर पे कर लेंगे। हमारे पास लूप पड़ा है भाई मोटूल का, यहाँ तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली दे रहे थे। सो अभी निकल रहे हैं फिर यहाँ से। भाई अभी मैंने एसएस मोटोकॉर्प के एग्जॉस्ट देखे यार, मुझे तो बहुत पसंद आते थे, लेकिन पता नहीं क्यों लुक वाइज बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे। रेड रूस्टर्स ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं भाई मेरे को तो। वाह, अब आ गया ओरिजिनल साउंड वापस। सो गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं मार्केट साइड में। और मैं सोच रहा हूँ भाई अभी अपनी जीटी पे सोशल मीडिया के हमारे हैंडल्स हैं वो हमारे कहीं भी नहीं लिखे हुए अपनी जीटी पे। तो आज इसको हम काम को करा के आते हैं, देखते हैं काम होता है बढ़िया है नहीं होता है। तो भी यहाँ पर एक शॉप है, उस पर हम जाने वाले हैं और वहाँ पर भैया को दिखाएंगे कि भाई कहाँ हम बढ़िया से अपने सोशल मीडिया हैंडल लिखवा सकते हैं, इस पर प्रिंट करा सकते हैं। तो पहुँच चुके हैं फ़िलहाल हम शॉप पर और ज़रा बात करते हैं भैया से। उन भैया से बात तो हो गई है, लेकिन अभी वो बोल रहे हैं कि वो 2-2:30 बजे के बाद ये काम कर पाएंगे। तो फ़िलहाल अभी हम निकल रहे हैं। काम तो कुछ हुआ नहीं, बस अपना बाइक का ही काम हो पाया, लोगों वाला काम तो हो नहीं पाया यार अभी तक, क्योंकि 2:30 बजे के बाद इन्होंने बोला है कि ये फ्री होंगे तब जाके ये डिज़ाइन करेंगे कुछ। और जो हमें अभी इस पर ब्रांडिंग करवानी थी अपनी सोशल मीडिया हैंडल्स की, उस बंदे को भी अभी टाइम नहीं है भाई, तो वहाँ भी काम नहीं हो पाया। तो वो भी शाम के टाइम पे ही हो पाएगा भाई। आना ही बहुत ज़्यादा टफ होता है, और जब आते हैं तो यार काम नहीं हो पाता है। यही वजह है कि पेंडिंग पे रह जाते हैं भाई सारे काम। चलो कोई बात नहीं, फ़िलहाल निकल रहे हैं। देख ले भाई, होश नहीं है बिल्कुल भी स्कूटी वालों को। ले आ भाई, तू रॉन्ग साइड से ले आ। हो पुलिस प्रभावित क्षेत्र है भाई ये। अबे साले, यहाँ रेड रूस्टर्स अगर शोर मचाएंगे तो पकड़ लिए जाएंगे। तो कृपया करके, आज तो वैसे भी साइलेंट हो रहे हैं भाई रेड रूस्टर, पता नहीं क्यों ऐसा है, लेकिन आज और दिन के कंपैरिजन में मुझे काफ़ी ज़्यादा साइलेंट लग रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, अभी हाईवे पे लेके जाएंगे, बिल्कुल खुल ही जाएंगे। हाथ क्यों दे रहे हो? जाना सीधा है और हाथ दे रहे हो। ओहो, अब आए ना कुछ फील। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। भाई मार्केट में तो बिल्कुल मज़ा नहीं आता यार, इसकी पावर ही फील नहीं होती है तो मज़ा ही नहीं आता। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अब जो इसका एयर फिल्टर थोड़ा क्लीन कराना पड़ेगा मुझे, क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइम से ना बाइक जो है घर में डस्ट बहुत ज़्यादा आ रही है। ऊपर से हमने इसको अभी ऑफ रोडिंग पे भी चलाया था लास्ट टाइम जब अभी राइड पे गए थे। मुझे ऐसा लग रहा है कि एयर फिल्टर पे थोड़ा चौक हो सकता है। सर्विस भी ऑलमोस्ट फर्स्ट सर्विस हुई है अभी अपनी जीटी की, और अभी सेकंड सर्विस होती है इसकी 12 मंथ पर या फिर 5000 किलोमीटर। तो अभी अपनी जीटी ने अप्रॉक्स 4000 किलोमीटर क्लॉक की है। तो 1 महीने बाद ऑलमोस्ट मैं इसकी सर्विस कराऊंगा। तो ये अभी हम अपनी जीटी लेके आए थे भाई, नवंबर की परचेजिंग है हमारी जीटी की। तो अभी नवंबर में इसको पूरा 1 साल होगा, अभी नहीं हुआ है। तो इसलिए अभी हम सर्विस कराएंगे भी नहीं, जब ज़रूरत होगी हम तभी कराएंगे भाई। आज इसका यूज़र मैनुअल भी मैंने रीड किया है। चलो यार, फिर अभी शाम के नंबर पे जाते हैं और ये काम करा के आते हैं, देखते हैं फाइनल क्या रिज़ल्ट आता है। क्योंकि यार ये सब काम जो है ना बड़ा झंझट वाला काम होता है, इसमें सोचना पड़ता है, सारी चीज़ें डिज़ाइनिंग के बारे में पता करना पड़ता है कि भाई क्या चीज़ बढ़िया लगेगी क्या नहीं बढ़िया लगेगी।